मेरा नाम जगदीप सिंह लुधियाने तो बिलोंग करता जी। तो अज तो 3 महीने पहला राजकुमार जी मेरे दोस्त मेरे को एक प्रोडक्ट लेके आए रेनाटस नो। बेसिकली सर मैनू 3-4 तरह दी प्रॉब्लम सीगियां। खांसी मैनू बहुत ज़्यादा सीगी जी, ठीक है जी। बाकी मैनू साह बहुत चढ़ता हुंदा सीगा जी। पेट की मैनू प्रॉब्लम सीगी जी। बीपी मेरा वाधा हुंदा सीगा जी। तो हुण 3 महीने खाण तो बाद खांसी मेरी 90% ठीक है जी। साह की प्रॉब्लम सही है तो बीपी हुण मेरा नॉर्मल है। जिहड़ा बीपी मेरा तकरीबन 250 पौने 300 के करीब रहिंदा सीगा जी, हुण 150 के करीब आ गया।